हेलो गाइस, ये देखो टाटा अल्ट्रोस। ये मेजर एक्सीडेंट गाड़ी है। इसका रेडिएटर, कंडेंसर, फैन, बम्पर सब डैमेज हो चुका था। अभी हम उसको नया वाला रेडिएटर, कंडेंसर, फैन डाले हैं और पुराना वाली की हालत आप देख सकते हो। अभी हम उसके अंदर कूलेंट वगैरह सब डाल के चेक कर रहे हैं गाड़ी। कूलेंट डालने के बाद चेक करने के लिए गाड़ी को और हीट करना पड़ता है, तब जाके मालूम पड़ता है किधर से लीकेज है क्या नहीं। उसके बाद हमारा काम हो जाएगा। उसके बाद डेंटर पेंटर का काम चालू हो जाएगा। तो गाइस, आगे का गाड़ी सब होने के बाद आगे हम आपको गाड़ी दिखाएंगे कैसी हुई है काम, गाड़ी का काम। और लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब कर दो गाइस। ओके।